तो गाइस कि आपको भी सौरव जोशी और हरीश भंडारी के जैसे साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो ये एक वेबसाइट है जहाँ पर आपको सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो कैम छो ब्रदर, मैं हूँ आपका छोटा भाई यश और मैंने चैलेंज लिया वीडियो एडिटिंग से पैसे कमाने का जर्नी और उसका आज डे 6 है। तो मैं इस ऐप की बात कर रहा हूँ। इस ऐप पर सारे वायरल साउंड इफेक्ट्स अवेलेबल हैं। पहले आप ये सुनिए। अरे बाप रे। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था।